कल 2 दिनों से बिल्कुल पूरा इंटेल इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं, जानने की कोशिश कर रहे हैं कहाँ इस तरह का माल अवेलेबल है। और जहाँ से हमको लीड मिलती है और उस जगह हम जाते हैं, और खासकर हमारा टारगेट है वो जो 3 कंपनियां हैं जिनका माल सब स्टैंडर्ड डिक्लेयर हुआ है, तो उनकी हमको मेन रूप से सैंपलिंग करनी है। उनको यदि फ्रीज कर सकते हैं उनको फ्रीज कर रहे हैं माल। वो डिपेंड करता है, यदि कंडीशन हमको ऐसा लगता है कि ये माल उसी कंपनी का है, सेम कंपनी बना रही है लेकिन बैच नंबर अलग है, तब भी हम ये रिस्क नहीं लेंगे, क्योंकि मुख्यमंत्री महोदय और पीएस महोदय के सख्त निर्देश हैं ऐसी कोई रिस्क ना उठाई जाए जिससे हमको ये लगता है किसी बच्चे को नुकसान हो सकता है। तो हमने ये निर्णय लिया है कि इस सारे माल को हम फ्रीज कर देंगे। अभी हमको एक कंपनी स्मार्ट वे है जिसका एक रेसिपी फ्रेश है, वो प्रोडक्ट अलग था, उसका बैच नंबर अलग था, लेकिन ये भी चूंकि उसी कंपनी का माल है इसलिए एहतियात के तौर पर हम इसको भी फ्रीज कर रहे हैं और इसके नमूने हम जांच के लिए ले रहे हैं। ये कहाँ, गुजरात की कंपनी? ये गुजरात की कंपनी है। इसको कल प्रतिबंध लगाया है। यस, जी हाँ। तो उसी का आप जो दूसरा स्टॉक हाँ, वो आप यहाँ से जब जी बिल्कुल हाँ। काफी बड़ी तादाद में सर देखा। हाँ। अभी तो ये लगभग 100 बोतल के आसपास है इनके पास मिली है। इसके अलावा और बाकी जगह हम जानकारी ले रहे हैं। अच्छा सर, तो इसके अलावा जो गुजरात से माल आया था तो वो आपने क्या जानकारी लगाई है कि यस, वो हमारे सारे इंस्पेक्टर सारी जगह काम कर रहे हैं। हमारे इंदौर के जो इंस्पेक्टर जो भी सीएनडीएफ थे वहां से इन्फॉर्मेशन लेके बाकी इंस्पेक्टर को कैरी फॉरवर्ड कर रहे हैं ताकि बाकी जगह भी कार्रवाई की जा सके। क्या गुजरात से माल इंदौर आया था और इंदौर से फिर डिस्ट्रीब्यूट दूसरी जगह डिस्ट्रीब्यूट हुआ है? कितनी डिस्ट्रिक्टों में डिस्ट्रीब्यूट है, क्या उसकी कुछ जानकारी लग पाई है? इसकी जानकारी अभी आना शेष है। इसमें अभी थोड़ा सा कुछ जानकारी आ गई है और कुछ जानकारी अभी रनिंग में है, प्रोग्रेस में है अभी। तो अभी और जो तमिलनाडु के जो सिरप जो सबसे पहले बैन की गई थी, तो उसकी भी जानकारी आ रही है कि उसको लेकर भी छापेमारी कहीं उस कंपनी के भी प्रोडक्ट पाए गए हैं। हाँ, तमिलनाडु के लिए जो छिंदवाड़ा, जबलपुर, अभी जैसे हमको माल मिला है आपका अलीराजपुर में मिला है, दमोह में मिला है, ग्वालियर में मिला है, जबलपुर में मिला है। इन समय पर जितना भी ये माल सब फ्रीज करके सैंपल लिए जा रहे हैं। जो कल हमारे यहाँ 2 ड्रग हैं जो एनएसक्यू रिपोर्ट हुई हैं, जो कि छिंदवाड़ा से सैंपल किए गए थे, उनमें से 2 ड्रग एनएसक्यू हुए हैं। उन एनएसक्यू ड्रग्स को हम लोग सर्च करने के लिए निकले कि ऐसा कोई माल अभी हमारे भोपाल में तो अवेलेबल नहीं है। ऑल्दो वो हमारे वहां से इंदौर के डिस्ट्रीब्यूशन रिकॉर्ड से आया है कि भोपाल में अवेलेबल है, पर इधर पर अभी अवेलेबल नहीं मिला। पर उसी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट का जो माल यहाँ पर अवेलेबल था रेसिपी फ्रेश के नाम से, तो उसका हम लोग ने दूसरा बैच सैंपल करके उसको जांच एवं परीक्षण हेतु उसी परीक्षण प्रयोगशाला भेज रहे हैं। और जितना माल अवेलेबल है यहाँ पर उसी बैच कितना मैम अभी आप लोगों ने यहाँ पे सीज किया है? अभी सीज नहीं किया है, काउंटिंग कर रहे हैं हम, क्योंकि वो खरीदी बिल हमें दिखाएंगे, उसके हिसाब से हम उसको काउंट करेंगे कि कितना उनने खरीदा, कितना बेचा, कितने इनके पास स्टॉक है। जो स्टॉक है उसको हम लोग फर्दर सेल के लिए स्टॉक करके जाएंगे। ये स्मार्ट वे करके एक कंपनी है जो कि इसको मार्केटिंग कर रही है, जिसका हम लोगों को इंदौर से रिकॉर्ड मिला था। बट ये उस बैच का नहीं है जो बैच मानक स्तर का घोषित हुआ है। लेकिन उसी कंपनी में उसी मैन्युफैक्चरिंग हाँ, बट बैच नंबर वो नहीं है। अच्छा मैम, वो जो माल जो वहाँ से गुजराती कंपनी से आया था इंदौर से फिर डिस्ट्रीब्यूट हुआ जी। तो इसके अलावा भोपाल के अलावा जब इंदौर से डिस्ट्रीब्यूट हुआ तो वो कौन? राजगढ़ में हुआ है, सतना में हुआ है डिस्ट्रीब्यूशन, और बाकी डिस्ट्रीब्यूशन बुक हम लोग अभी भी कलेक्ट कर रहे हैं, कंटिन्यूस प्रोसेस में है। सारे औजी निरीक्षक कनेक्टेड हैं। जैसे ही रिकॉर्ड कहीं का मिलता है तो हम लोग उसको फर्दर डिस्ट्रीब्यूट करते हैं कि वो आप दूसरे इंस्पेक्टर के पास पहुंच जाए रिकॉर्ड, और वो वहां जाकर कार्रवाई करें। वंदना कोस्टी।